गर्मी की छुट्टी हो गई। Amazing! सारे जानवर अपने अपने घर चले गए। बेचारा तूफान सिंह अकेला कड़ी धूप में इधर उधर घूम रहा था। कुछ देर बाद वह थक के एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया। पेड़ पर बैठा बंदर आम खाकर गुठली तूफान सिंह के सर पर फेंक देता है। फिर बंदर हंसने लगता है। तभी तूफान सिंह गुस्सा हो जाता है और पेड़ पर चढ़ जाता है। तभी बंदर डर जाता है और तूफान सिंह से माफी मांगता है और फिर दोनों दोस्त बन जाते हैं और दोनों पेड़ पर बैठकर खूब हंसते और बातें करते हैं।